अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मदनी ऑटो एंड टेक्निकल टीच। मैं हूं आपका भाई ज़हीर अब्बास और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल मदनी ऑटोज़ एंड टेक्निकल। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने लगे हैं होंडा CG125 के सिलेंडर में रॉकर एडजस्ट करने का तरीका। तो उम्मीद करता हूँ हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। मज़ीद अच्छी वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करें। तो चलें दोस्तों, चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले मैं आपको पुराने रॉकर चेक करा देता हूँ। पुराने रॉकर में आप देखें तो यहाँ कितनी ज़्यादा प्ले है। इस साइड से भी आपको चेक कराता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा प्ले आ रही है, और इसकी ये जगह देखें तो ये जगह भी सारी कट चुकी है। यहाँ पे आपको कट नज़र आ रहे होंगे, ये सारी जगह कट चुकी है। तो इसकी वजह से मोटरसाइकिल में जो फॉल्ट आता है वो आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। एक तो इसकी वजह से ये मसला आता है कि जब बाइक को चलाते हैं तो उसका ऑयल जब गर्म होता है तो ऑयल गर्म होने की वजह से इसके अंदर बहुत ज़्यादा आवाज़ शुरू हो जाती है, टिक टिक की आवाज़ शुरू हो जाती है। और इसके अलावा टैपट लूजिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। अगर हम टैपट को एक दफ़ा एडजस्ट करेंगे तो कुछ दिनों के बाद दोबारा वैसे ही आवाज़ करना शुरू कर देंगे, तो इनका चेंज करना बहुत ज़रूरी होता है। आप इसके अंदर प्ले दे सकते हैं कि बहुत ज़्यादा प्ले आ रही है। तो सबसे पहले मैं इनको निकाल लेता हूँ। इसको निकालने का बहुत आसान तरीका है कि इस जगह पे हम पेचकस को रखेंगे, यहाँ इस जगह पे, और यहाँ एक पिन लगी होती है, ये आपको पिन नज़र आ रही होगी। इस पिन को हम बाहर निकालेंगे। इस जगह पे हम पेचकस को रख के इसको हम प्रेस करेंगे बाहर की तरफ, और ये पिन बाहर आ जाएगी। करने के बाद पेचकस की मदद से बाहर निकालने के बाद इस जगह पे हम प्लास डालेंगे। प्लास डाल के इसको हल्का सा खींचेंगे तो ये आसानी के साथ बाहर आ जाएगी। ये आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी के साथ ये बाहर आ चुकी है। अब यहाँ पे इसकी पिन को देखें तो ये इसकी पिन भी ये सारी कट चुकी है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी ज़्यादा प्ले आ रही है। इसी तरह दूसरे को भी देखें तो इसमें बहुत ज़्यादा प्ले आ रही है। तो हम इस पिन को भी चेंज कर देंगे और इसके अलावा ये रॉकर को भी चेंज कर देंगे। यहाँ अंदर की तरफ ये रॉकर वाशल होती है, ये आपको नज़र आ रही होगी। इसके अंदर ये कट से बने होते हैं। अब आप इस पिन को देखें तो ये साइज़ में इसके बिल्कुल बराबर है, और इसके अंदर आप प्ले देख सकते हैं कि इसके अंदर प्ले नहीं है। इसी तरह हम दूसरे को भी देख लेते हैं, इसमें भी प्ले नहीं है। तो हम इनको एडजस्ट कर देंगे। तो एडजस्ट करने के लिए सबसे पहले इस वाशल का होना ज़रूरी है। ये वाशल इस जगह पे यहाँ अंदर कट की तरफ आ गई। तो यहाँ अंदर से इसकी सीट को भी चेक कर लेते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि जब ये पिन इसके अंदर आती है, यहाँ इसके अंदर एडजस्ट होती है, तो ये जगह अंदर से सारी डैमेज हो जाती है। इसकी ये जगह भी ठीक है, इसलिए हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं और इसको एडजस्ट करते हैं। एडजस्ट करने के लिए सबसे पहले हम ये वाशल लगाएंगे। ये वाशल इस जगह पे आएगी, ये उसके बाद हम रॉकर लेंगे। पहले रॉकर को यहाँ हम ऊपर की तरफ रखेंगे। इसी तरह दूसरा रॉकर लेंगे और इस रॉकर को यहाँ नीचे की तरफ इस जगह पे एडजस्ट करेंगे। रॉकर को यहाँ पे एडजस्ट करने के बाद इसकी ये पिन लगा देंगे। पिन को लगाने से पहले इसको हल्का हल्का सा ऑयल लगाना ज़रूरी होता है, क्योंकि जब मोटरसाइकिल स्टार्ट होता है तो ऑयल इतना जल्दी ऊपर नहीं आता, तो ये खुश्क ना चले, इसको ऑयल लगाने इसलिए ज़रूरी होता है। तो मैं इसको थोड़ा सा ऑयल लगा लेता हूँ। ऑयल लगाने के बाद इसको एडजस्ट करते हैं। तो ये मैंने इसको ऑयल लगा लिया। ऑयल लगाने के बाद इसको यहाँ पे एडजस्ट कर देंगे। तो पिन को एडजस्ट करने से पहले आपको ये देखना है कि ये जो सुराख है, ये सुराख यहाँ पे इसके सेंटर में आए। ये आपको लाइन नज़र आ रही होगी, इस लाइन के बिल्कुल बराबर आना चाहिए, ताकि ऊपर से हेड से जो काबला लगता है वो उसके अंदर आराम से एडजस्ट हो जाए। ये इस लाइन को और इस लाइन को हम बराबर कर लेंगे। यहाँ पेन के ऊपर ये ब्लैक कलर का जो रिंग सा लगा होता है, इस रिंग के ऊपर हम हल्की हल्की सी सिलिकॉन लगा देंगे ताकि यहाँ से लीकेज ना हो। सिलिकॉन लगाने के बाद हम इसको प्रेस कर देंगे। तो अब आप देख सकते हैं कि ये अपनी जगह पे एडजस्ट हो चुका है। और यहाँ आप रॉकर की प्ले देखें तो इसकी प्ले बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो उम्मीद करता हूँ हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मज़ीद अच्छी वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।